एक दिन समुंदर के किनारे एक मछुआरा अपनी नाव लेकर मछलियां पकड़ रहा था। तभी अचानक तेज आंधी आई और उसकी नाव पलटने लगी। मछुआरा घबराकर मदद के लिए चिल्लाया। पास ही बैठा एक बहादुर तोता उसकी आवाज सुनकर तुरंत उड़कर गांव की तरफ गया। वहां लोगों को जोर जोर से चिल्लाकर बोला, मछुआरे को बचाओ, मछुआरे को बचाओ। गांव वाले तोते की बात समझकर तुरंत नाव लेकर पहुंचे और डूबते हुए मछुआरे को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। मछुआरे ने तोते को गले लगाकर कहा, तू सच में मेरा वीर दोस्त है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।